सबसे पहले आप ये साउंड सुनिए। बात तो सही है। है ना कमाल के साउंड इफेक्ट। आपने ऐसे साउंड कॉमेडी वीडियोस में, व्लॉग्स में, रील्स में अक्सर सुना होगा या बड़े बड़े क्रिएटर्स यूज करते हैं। अगर आपको भी ये सारे साउंड इफेक्ट फ्री में चाहिए बिना किसी कॉपीराइट प्रॉब्लम के, तो आइए मैं आपको बताता हूँ उसके लिए करना क्या है। ये वीडियो बहुत छोटी सी होगी लेकिन आपको बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिलने वाली है। अगर आपको ऐसे साउंड इफेक्ट चाहिए तो उसके लिए आपको ना तो कुछ पे करना है, ना ही कहीं लॉग इन करना है, और साथ ही साथ कॉपीराइट फ्री है, बिल्कुल 100% फ्री है। उसके लिए सबसे पहले आपको मोबाइल पर जाना है और गूगल पे चले जाना है। गूगल पे टाइप करना है माई इंस्टेंट्स। मैंने पहले से कर रखा है तो इसलिए यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पर ये पहली वेबसाइट दिखेगी, यहाँ पर आपको जाना है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कई सारी बटन्स दिख रही हैं, लाल, पीली, नीली, काली, हरी। ये सारी बटन्स दिख रही हैं, इन पर आप क्लिक करेंगे तो बजर की तरीके से साउंड बजेगा। आप सुनिए एक दो साउंड्स, जो भी आपको पसंद आए आपको एक एक करके सुन लेना है। दबा दबा के आपको सुनना है यहाँ से, और जो भी पसंद आए उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। फिलहाल आप नए सुनते नए जाइए, यहाँ विधान पर के आपको यहाँ कुछ तो गड़बड़ ट्रेंडिंग है। या जो भी पुराने चल रहे हैं, नए चल रहे हैं, हर तरीके के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। इवन ऊपर सर्च का ऑप्शन है, आप सर्च पर क्लिक करके भी आप इनको सबको डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपको करना क्या है, मान लीजिए आपको इसमें से कोई पसंद आ गया, आप उसको क्लिक करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। दोबारा करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन दे देगा कि ऑलरेडी डाउनलोडेड है। तो यहाँ पर बहुत सारे हैं, मैं एक एक स्क्रॉल करके और सुनते हुए चल रहा हूँ। जो भी मुझे पसंद आएगा वो मैं डाउनलोड कर लूँगा। ठीक है, तो अब यहाँ से मान लीजिए मैंने कुछ साउंड इफेक्ट सुने, मुझे कुछ डाउनलोड करने हैं। कोई लिमिट नहीं है कि दो चार ही करने हैं एक दिन में, आप अनलिमिटेड कर सकते हैं। तो जो भी आपको साउंड इफेक्ट पसंद आए, आपको नीचे उस पर जो लिखा हुआ है उस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर चलिए मैं एक डाउनलोड करके आपको दिखा दे रहा हूँ कैसे आपको डाउनलोड करना है। आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद चार पांच ऑप्शन आएंगे, नीचे सबसे ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड MP3 का। तो डाउनलोड MP3 के ऑप्शन पर जाएंगे, ऊपर आपका ये देख सकते हैं ओपन का ऑप्शन आ रहा है, मतलब ये डाउनलोड हो चुका है गैलरी में। अब आपको करना क्या है, उसके बाद आप जिस भी ऐप से एडिटिंग करते हैं, VN से करते हैं, वीटा से करते हैं, इनशॉट से करते हैं, फिल्मोरा से करते हैं, आपको वहाँ पर इम्पोर्ट कर लेना है। इम्पोर्ट करने के बाद आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर पाएंगे। किसी भी तरीके की कोई आपको क्रेडिट नहीं देनी है, किसी भी तरीके का कहीं आपको लॉगिन नहीं करना है कि बाद में आपको मेल्स आए, मैसेजेस आए, ना ही किसी तरीके का कॉपीराइट आपके वीडियोस पर आने वाला है। तो है ना दोस्तों कमाल की वेबसाइट, जहां से आप फ्री में हर तरीके के साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपके वीडियोस को प्रोफेशनल बना देते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।